देखो, तुम्हें मालूम नहीं कि ये एक दुर्गी अम्मा का मंदिर है और तुम यहाँ के एक सच्चे वफादार सेना नायक सेनापति। तुम ऐसा करोगे, घबराओ मत। तुम्हारा बेटा तुमसे दूर हुआ है, इसका तुम्हें गम है, इसलिए तुम चिंतित हो, तुम्हारी पत्नी भी चिंतित है। लेकिन बेटा तुम चिंता मत करो, मुझ पर भरोसा रखो, तुम्हारे बेटे को कुछ नहीं होगा, वो जीवित है और एक दिन तुम्हें वो जरूर मिलेगा और तुम्हारा बेटा इस राज का मालिक बनेगा। हाँ बेटा। आप मैं मुझे जानना चाहते हूँ। मैं और कोई नहीं बल्कि साक्षात तुम्हारे सामने बैठी हुई देवी माँ बोल रही हूँ। मुझे माफ कर देना, जाने अनजाने जाने हमने आपको क्या क्या नहीं किया और आपके इस विशाल मंदिर को ध्वस्त करवाने के लिए भी सोचा। माफ कर देना भैया, माफ कर देना। घबराओ नहीं, सब कुछ बता दिया है और माँ के सहारे हम अपने बेटे को छोड़ रहे हैं और माँ हमारा बेटा जहाँ कहीं भी रहे आप उसकी रक्षा करना और मैं आपके ही सहारे छोड़ के जा रहा हूँ मैया, आपके ही सहारे छोड़ के जा रहे हैं। और हम चलते हैं अपने किले पर, चलकर आराम करते हैं क्योंकि अब हमारा दूर हो गया, हमारा मन नहीं गया। आओ हमारे मंदिर अरे